कुत्ते की वैरायटी हम दिखा रहे हैं। देखिए कितने गजब कुत्ता है ये आइए, बताइए कुछ इसके बारे में बताइए। हाँ? इनके बारे में कुछ बताइए। ये है लूसी, लूसी नाम है इनका। 5 साल की है ये 5 साल की हैं। ये बहुत डेंजरस है। ये देखिए लड़की है ना, बहुत समझदार है, बहुत डेंजरस है। दूसरों के लिए डेंजरस है, अपनों के लिए समझदार है। इनसे मिली है। एक मिनट इनको क्लियर कर दे पहले। क्या लूसी आप नहीं बोलना है आपको, लूसी बोल रही है, इनको प्यास लगे। आइए चलते हैं आगे दूसरे के पास। ये देखिए ये नैन्सी है। ये नैन्सी हैं, अभी बहुत छोटा ही है बीमार चल रही थी। और इनकी तबीयत भी कुछ खास नहीं थी, सेहत कुछ अच्छा नहीं था इनका। तो इनका नाम क्या है? नैन्सी। नैन्सी, हाँ। नैन्सी जी आपका अभी सेहत कैसा है? नहीं पहले से बेटर है, मतलब बता रही हैं पहले से बहुत बेटर लग रहा है। नैन्सी यहाँ आ जाइए आप। वेरी गुड। अरे नैन्सी देखो कैसे झपटा मार रही है। ये बड़ी होके बहुत डेंजरस ये भी निकलेगी। अरे उसको काट लेती है। हाँ काट के चिल्लाने लगता है। कौन वो? मतलब नैन्सी का, अरे नैन्सी देखो देखो कितना, देखिए कितनी, मतलब बहुत ही गजब लग रहा है यार। अरे इस बार प्योर कराया। अरे एक नंबर लग रहा है दोस्त ये। आपके पास कस्टमर भी बहुत ढेर सारे हो गए हैं। तो एक वीडियो मेरे साथ बना लीजिए तो। चालू है। ये हमारे राहुल भैया नैन्सी को खिलाते हुए। देखिए ये डॉग देखिए कितना अच्छा है। नैन्सी कितनी खूबसूरत डॉग है, कितनी अच्छी है, समझ रहे हैं क्या नैन्सी? हमेशा खेलने के लिए परेशान। बहुत ही प्यारा है यार, बहुत अच्छा है, बहुत ही समझदार। समझ लीजिए भाई साहब, ये कुत्ते नहीं, समझ लीजिए हम लोग से वफादार होते हैं। हाँ और नैन्सी वैसे भी बहुत प्यारी है। हम लोग आते हैं, अब चलते हैं दूसरे के पास। जैक पर। अब इनका क्या नाम है? ये जैक है। ये जैक है। आप जैक से मिलते ये हैं। भी 4 महीने का है। ये देखिए 4 महीने का है। इनका पंजा उनसे बड़ा हो गया, वो 5 साल की है। और देखिए उनसे फर्स्ट वाले से बड़ा है, वो 5 साल की थी, ये 4 महीने का। इनकी क्वालिटी देखिए, बहुत ही अभी शेडिंग हो रहा है, दूसरा बाल आ रहा है। अच्छा। अभी दूसरी बाल आ रही दूसरे है। बाल आ रहा है, वो बेबी बाल रहता है ना, वो वाला बाल था। अच्छा अब अच्छा शेड होके बड़ा बड़ा बाल आएगा, शाइनिंग वाला। अच्छा, शाइनिंग वाला बाल आएगा। ये देखिए कैसे पकड़ रहा है एकदम, समझ लीजिए अगर कोई और रहे ना तो उसको काट ले। देखिए कैसे खिला रहे भैया जी। इसीलिए होता है कि कुत्तों को बचाया जाता है। इनका क्या नाम था? शैडो। जैक जैक। हाँ शैडो तो इसका बाप है। अच्छा, इसका बाप पता है। ही नहीं आपको शैडो? भदोही में रहता है। इनका क्या नाम है? जैक जैक। जैक। जैक का यार देखो कितना लंबा मुंह है यार। अरे यार देखे देखे, इसको देख के लड़ने में बहुत मारेगा। और दोनों एक दूसरे से पटता नहीं है कभी भी। छोटा वाला तो इससे जबर निकल जाता है। बैठो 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 बैठो। नो बैठो। देखिए ये सब बड़ा बताया जाता है, सिखाया जाता है कि हाँ कैसे ये रहें। देखिए कितना, बैठो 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 बैठो। वो भी समझदार है वो। चलिए उनके पास चलते हैं। देखिए ये 4 महीने का, ये इनका तबीयत कुछ खास अभी सेहत नहीं चल रहा है, दवा चालू है, ठीक हो गई है, अब रिकवरी। रिकवरी में है, पहले से बेटर है। उनसे थोड़ा मिल लीजिए आप। ओए देखिए आओ, समझदार है, काफ़ी दिन हो गए। बैठो। आ तो मैंने ये प्रेग्नेंट है। ये अच्छा, ये देखिए प्रेग्नेंट है, ये कुछ दिनों में माँ बन जाएगी फिर से। हमारे पास इस समय 3 ब्राइट है। पापा से मीटिंग कराया। अच्छा दिखाई में मस्त हो जाएंगे। हाँ। वीडियो। और आपको लेना होगा तो थोड़ा एड्रेस वगैरह बता दीजिए, मोबाइल नंबर वगैरह बता दीजिए तो बताइए। एड्रेस है औराई भदोई, हर्ष भवन,
विलेज नर्थ औराई पावर हाउस के बगल में। मोबाइल नंबर मोबाइल नंबर है 9839084437। अच्छा, मतलब जो भी चीज़ मिलेगा यहाँ नंबर 1 का ही मिलेगा, हर वैरायटी मिलेगा आपको। और देख लीजिए, नंबर 1 का चीज़ है। और जब भी संपर्क करना होगा तब संपर्क कर सकते हैं। लॉन्ग कोट में है ये लॉन्ग कोट में आएंगे तो यहाँ पे जो भी प्राइस होगा आपके लिए डिस्काउंट होगा। अगर इस वीडियो के माध्यम से आते हैं तो और डिस्काउंट हो सकता है। पता लगा है बनारस में गोरखपुर देखिए एक दूसरे से लोग खेल भी रहे हैं। हाँ यार, तो कितना लग रहा है यार। साइज देखिए इसका दुगुना है सीधे यार। देख रहे हैं ऐसे मीटिंग हुआ है, देखिए अच्छा है। ये वीडियो आपके पास पूरा पड़ा हुआ है। हाँ चलो ठीक है, अब देख लीजिए, चेक कर लीजिए, और जब भी लेने का विचार हो। भैया आपका क्या नाम पड़ेगा? हिमांशु जी से संपर्क करिए। वीडियो पे डालेंगे। ठीक है, हिमांशु जी संपर्क करेंगे तो हर बार आपको नए नए वैरायटी के डॉग्स और जो भी आपको जर्मन शफर्ड जो भी मतलब जो भी वैरायटी चाहिए आपको सारे मिल जाए। एक बार नंबर और बता दीजिएगा। हाँ नंबर एक बार और बता दीजिए। नंबर 9839084437। श्री साईं लाइव वीडियो शूटिंग। और मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन जरूर दबाइएगा, शेयर जरूर कीजिएगा। और जो भी कमेंट में होगा कि और कौन सा डॉग आपको चाहिए, कौन सी वैरायटी चाहिए, और मेरे यहाँ वीडियो के माध्यम से आते हैं तो यहाँ पे आपको ज़रूर कुछ कम जो भी प्रॉब्लम होगा तो इससे आप बताने पे आपको कुछ ना कुछ ज़रूर डिस्काउंट मिलेगा। जर्मन ओके, शेफर्ड। बाय। अरे मैं जर्मन शेफर्ड ही रखा हूँ नहीं मतलब